और भैया कैसी चल रही है टाइपिंग? टाइपिंग तो चंदन जी अच्छी चल रही है। और डेट आ गया है 19 तारीख से है टाइपिंग, बहुत कम समय बचा है। और कितना स्पीड आ गया है? स्पीड चंदन जी इंग्लिश में तो ठीक ठाक आ गया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इंग्लिश में 36 वर्ड पर मिनट आ गया है और 30 रिक्वायर्ड है, तो ये स्पीड ठीक ठाक है। आप लोग भी ऐसे ही टाइपिंग करते रहिए और जल्दी से जल्दी स्पीड बढ़ाइए। टाइपिंग के लिए समय बहुत कम बचा है।